ऐसे मौके को छोड़ना नहीं चाहिए. That's why me and Divya are going kayaking. So kayak रख दी है. We have also got some basics जो रखने हैं. So pump इसके अंदर है. GoPro लिया है just to shoot some videos. One more thing is ये वाला spray which is UV spray, but ये खत्म हो गया है. Garbage. It's sometime अभी बाद में करेंगे. But yes, this is Alberta. यहाँ पे अभी मच्छर बहुत ज़्यादा हैं. So off that I will make sure to keep it because right now the mosquitoes are terrible. और दूसरा है sunscreen. I'm pretty sure मेरी गाड़ी में एक sunscreen तो पड़ी है, but just to be on the safe side, taking the second one. क्योंकि यहाँ पे धूप भी बहुत ज़्यादा है. मच्छर और धूप दोनों समर बर्बाद करने पे तुले हुए हैं, but no worries, अपने फिर भी मजे लुटेंगे. So now we will load this up, go into the car and take you with us. Alright, मैडम तो तैयार है ऐसी लुक में, बट हमको पार्किंग वहाँ पे अभी नहीं मिल रही है. सो अभी यहाँ पे ही कर लिए ऑन द साइड, बट दैट शुड बी गुड. सो अभी दिस इज़ आवर कायाक. इसको इन्फ्लेट करते हैं. आगे पंप है. आई विल शो यू एंड देन वी विल गो इनटू दिस छोटा सा पॉन्ड ही है, लेक पॉन्ड जो भी बोल लो, पर लेट्स गो. ऑलराइट, सो इस दफ़ा तो हम लोग ये इलेक्ट्रिक पंप ही लाए हैं. सो इससे हवा भर तो जाएगी ईजिली. और बैकअप में ये दूसरा पंप भी है, बट विल कीप इट ऑन द साइड क्योंकि अभी इतनी मेहनत नहीं करनी है. धूप भी अच्छी खासी है. सो आई जस्ट टर्न ऑन द कार. यहाँ पे अपना AC आउटलेट भी है. सो लेट्स दिख रहा है. ओके, परफेक्ट. लेट्स फिल अप. देखिए आप साइड पे रख दिए. लेट्स फिल इट अप. ऑलराइट, लेके जा रहे हैं हमारी ये कयाक ये पानी में. सो विश अस लक एंड वी विल शो यू हाउ इट इज. ऑलराइट, सो हम लोग आ गए हैं कयाक में. एज यू कैन सी पहाड़ है पीछे. इट्स ब्यूटीफुल. एंड थोड़ा सा कंटेक्स्ट देने के लिए हम आए हैं वो जो दिख रहा है वहाँ पे ऊपर कहीं पे है ग्रासी लेक्स. सो वहाँ पे एक हाइक है. हम उसके बस जस्ट नीचे एंड वहाँ पे कहीं पे एक डैम भी है. सो दिस इज़ अ वेरी काम वाटर्स. अभी तो जैसे दिख रहा है बहुत ज़्यादा काम है. सो दैट इज़ द गुड थिंग टू डू. एंड बहुत ज़्यादा लोग हैं. लेट मी एक्चुअली शो यू द अदर कैंप. ऑलराइट, जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे. आगे तो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको पूरा ट्रैफिक जैम हो गया है. पर जब ऐसा मौसम होता है सही वाला, फिर कोई घर में रहना का पसंद नहीं करता है. सो या दिस इज़ वन ऑफ द थिंग्स दैट यू कैन डू व्हेन द वेदर इज़ रियली गुड इन कैलगरी. कम आउट, एन्जॉय. कयाक ऐसी कोई ले लो. दिस इज़ द इंटेक्स 2% कयाक. इसकी इन्फॉर्मेशन मैं कहीं पे रख दूंगा ऑन द स्क्रीन सो यू कैन वॉच इट एज वेल. ऑलराइट, सो थोड़े क्वेश्चंस जो माइट भी आए मैं बता देता हूँ. सो
ये लेक या पॉन्ड जो भी कह लो कैनमोर में है। इट इज़ वेरी सेफ, बहुत सारे लोग हैं। हम लोग ने लाइफ जैकेट्स नहीं पहने हुए, आई रिकमेंड पहनो, बट बिकॉज यहाँ पे पानी इतना ज़्यादा ठंडा नहीं है फर्स्ट ऑफ ऑल, और सेकेंड हम दोनों को स्विमिंग अच्छी खासी आ जाती है, दैट्स व्हाई वी आर नॉट वेयरिंग इट। थर्ड, दिस इज़ द इंटेक्स एक्सप्लोरर kayak, 2 person 400 pounds की इसकी वेट लिमिट है, एंड आई थिंक वी बोथ आर गुड टू गो राइट उसमें। Yep. Yep, perfect. And how are you experiencing this Oh, entire thing? it's amazing. Right? So relaxing. Relaxing. अभी मैं almost I think आधा घंटे या कुछ तो ऐसे ही लेट के सो गया था, because इतना मज़ा आता है। अभी धूप भी नहीं है, सो और मज़ा आता है क्योंकि अभी टेम्परेचर अच्छा खासा 27-28 है। सो इन दिस टाइम दिस इज़ वन ऑफ माई फेवरेट थिंग्स टू डू। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो, एंड आज के लिए इतना ही। इन नेक्स्ट वीडियो आई विल शो यू व्हाट मोर यू कैन एक्सप्लोर इन एंड अराउंड कैलगरी। ऑलराइट, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।